नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं एमडी टेक्निकल चैनल। तो दोस्तों, मेरे पास ट्रिमर सुधारने के लिए आया है। इस ट्रिमर में क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बताता हूं। ये आप देख सकते हैं कि ये इस प्रकार की इसमें आवाज़ आ रही है और जो जो बाल हैं वो कट नहीं रहे हैं। तो इसकी जो ब्लेड है ये ढीली हो चुकी है। तो आज हम इससे देखते हैं खोलकर कि हम किस प्रकार से इसे सही कर सकते हैं। बने रहिए हमारे YouTube चैनल के साथ में इस वीडियो में। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और पे क्लिक करके बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक आने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों चैनल को। तो सबसे पहले हम इस ट्रिमर को खोल लेते हैं एलें की सहायता से।
ये लॉक टूटा हुआ है, इसे हम थोड़ा लॉक को थोड़ा सही करेंगे, फेविक्विक लगाकर या बॉन्ड टाइट लगाकर इसे फिक्स कर देंगे, तो ये जो प्रॉब्लम है ना वो क्रिएट नहीं करेगा। ठीक है, तो हम सबसे पहले इसे बॉन्ड टाइट से सही कर देते हैं। तो दोस्तों फाइनली इसे हमने चिपका लिया है और इसमें हमने ये जो इसकी स्प्रिंग है वो लगा दी है ताकि ये लगा सकते हैं। अब हम इसे कंप्लीटली फिटिंग कर देते हैं, फिर चला कर देखते हैं। सबसे पहले हम इसे ये लगा कर देखते हैं कुछ किस तरीके से ये फिट होगा, और इधर लगा कर देखते हैं ना। बताता हूँ, पहले इसकी आवाज़ सुनिए। ये आप देख सकते हैं कि ये करने के बाद की आवाज़। पहले इतनी आवाज़ आ रही थी इसमें से, लेकिन अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है, आप देख सकते हैं।